Now, revolution. In this chapter, I have discussed till now causes of Russian Revolution, then 1905 Bloody Sunday incident. After that, I have discussed with you impact of First World War on Russian economy. Then after First World War, we have discussed two revolution. One in the month of February, that was by Menshevik, and second in the month of October by Lenin. And after that, Lenin ki policies humne discuss ki thi, aur Lenin ki policies ke baad, phir humne discuss kiya tha, Stalin policies. Stalin ki policies mein, aapne kolkhoz, kulaks, planning system, ठीक है, वो हमने डिस्कस किया था और वो याद रखना, स्टालिन पॉलिसीज. क्लियर दिव्या? हां जी, कीप माइक ऑन. स्टालिन पॉलिसीज आर क्लियर टू यू? यस मैम. ओके, वेरी गुड बेटा. नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज सिविल वॉर. ठीक है, अब हमने सिविल वॉर टॉपिक करना है. तो सिविल वॉर एक बहुत छोटा सा टॉपिक है. सबसे पहले मैंने आपको बताया वर्ल्ड वॉर. वर्ल्ड वॉर क्या होती है? व्हेन द वॉर इज बिटवीन टू कंट्रीज और ग्रुप ऑफ कंट्रीज. What civil war? Civil war का मतलब होता है war in a country between different groups due to differences in ideologies, religion, community or differences. तो रशिया में civil war का main reason क्या था? ठीक है, form of government. Form of government का मतलब है some people they supported Bolshevik, some people they were following the Bolshevik party's ideologies. And they like the ruling, you can say, authority of Lenin. Their main color flag, the color of flag was red. Non-Bolshevik who were not supporter of Lenin. They were not supporter of Lenin. वो Lenin को support नहीं करते थे. Non-Bolshevik. The color of their flag was green. And some were pro-Tsarist. Pro-Tsarist का मतलब यहाँ मतलब है सपोर्टर ऑफ जार, जो जार के सपोर्ट को, जो मनार्की के सपोर्ट को, यानी कि मनार्की के रूल को सपोर्ट करते थे. द कलर ऑफ देयर फ्लैग वॉज वाइट. आपने पहले फ्लैग के कलर याद रखना है, फिर आपने बताना है ड्यू टू दिस डिफरेंसेस इन आइडियोलॉजीज ऑन द फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट मैनी पीपल क्लैशेज, यू कैन से राइट्स हैपन्ड इन द कंट्री एंड दे किल्ड ईच अदर ऑल्सो. And they oppose each other also. And due to this, at that time, Lenin, he controlled the civil war. Lenin jo tha, he was able to put control on civil war. Ye chota sa topic hai, in between tha, to maine isliye baad mein karwaya hai. To main humne ye batana hai ki jis time period mein Lenin ka rule tha country mein, us time period mein ek to Bolshevik ke supporter se, dusri taraf non-Bolshevik, aur third jo party thi, that was of pro-Tsarist, jo monarchy ko support kar rahe the. And that's why in the different parts of the countries, these people, they created kind of violent activities, but Lenin was able to control. And in 1924, when Lenin died, after that Stalin, he controlled the country. तो ये जस्ट आपको पता होना चाहिए कि सिविल वॉर जो थी वो किनके बीच में थी, इनके फ्लैग के कलर्स क्या थे, उनका मेन जो था दैट द कॉज ऑफ वॉर जो था वो क्या था. इसके बाद chapter begins with the socialism in Europe. The chapter is of two parts. Hamara jo chapter hai, that is divided into two parts, socialism in Europe and Russian Revolution. Russian Revolution I have discussed in detail. Now I will discuss with you socialism in Europe, jo aapka beginning ke pages hain, theek hai? From that socialism sabse pehle Europe, matlab ye kehte hain ki Russia mein spread hua, lekin iske piche root cause kya tha? सोशलिज्म स्प्रेड होने के पीछे रूट कॉज क्या था, उसके लिए हमें थोड़ा सा 19 सेंचुरी के पहले का टाइम पीरियड पढ़ना पड़ेगा. व्हेन सोसाइटी वाज डिवाइडेड इनटू डिफरेंट ग्रुप्स. मैंने जब आपको कॉजेस करवाए थे उस टाइम भी मैंने आपको इन ग्रुप्स के बारे में बताया. लिबरल्स, लिबरल्स कौन होते हैं बच्चे? लिबरल्स आर द पीपल हु वर इंटरेस्टेड इन पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और डेमोक्रेटिक आइडियाज. लेकिन लिबरल्स सिर्फ एक इनका जो पॉइंट पे डिफरेंस था रेडिकल्स के साथ, दैट वाज रिलेटेड यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज. लिबरल्स वर नॉट इंटरेस्टेड
But radicals were interested in universal adult franchise. बाकी दोनों पॉइंट्स पे लिबरल्स और रेडिकल्स के जो थॉट्स थी अब वो आपस में मिलती थी. लिबरल्स दे वर नॉट सपोर्टिंग एरिस्टोक्रेटिक रूल. लिबरल्स दे वांटेड कॉन्स्टिट्यूशन इन द कंट्री. लिबरल्स दे वांटेड पार्लियामेंट इन द कंट्री. लिबरल्स दे वांटेड दैट प्रॉपर इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव शुड बी देयर. बट दे वर नॉट सपोर्टिंग यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज. रेडिकल्स के बाकी सारे पॉइंट सेम है लेकिन आप बताओगे रेडिकल्स दे सपोर्टेड यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज. इट मीन्स रेडिकल्स दे वर इंटरेस्टेड टू गिव वोटिंग राइट्स टू वुमेन. ठीक है. इसके बाद कुछ थे कंजर्वेटिव्स. कंजर्वेटिव्स कौन थे? जो मोनार्की सिस्टम को सपोर्ट करते थे. इनका ये मानना था दैट चेंजेस शुड बी स्लो इन द कंट्री. कंजर्वेटिव का ये मानना था, ट्रेडिशनल ओल्ड थिंकिंग उनका ये मानना था. कंजर्वेटिव आइडियाज का मतलब क्या होता है? मोनार्की रूल शुड बी देयर. किंग और उसके रूल को ये रिस्पेक्ट करते थे और इनका ये मानना था कि किसी भी कंट्री में स्ट्रक्चर को एक ही बार में चेंज ना कर दिया जाए. जैसे पहले अगर मोनार्की है तो उसको सीधा डेमोक्रेटिक ना कर दिया जाए. मोनार्की में कुछ चेंजेस लाकर स्ट्रक्चर जो है उसको चेंज किया जाए. तो कंजर्वेटिव का मतलब मानना था स्लो चेंजेस शुड बी देयर. दे बिलीव्ड इन ओल्ड इंस्टीट्यूशंस. चर्च के जो है इंटरफेरेंस उसको ये फेवर करते थे. ठीक है. देन अब आ जाता है मेन डिफरेंस बिटवीन सोशलिस्ट एंड कैपिटलिस्ट. नाम से ही पता लगता है सोशलिस्ट रिलेटेड टू सोसाइटी. सोशलिस्ट द सिस्टम इन विच ऑल द मीन्स ऑफ प्रोडक्शन नेचुरल रिसोर्सेज आर अंडर द कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट. सोशलिज्म एक ऐसा इंस्टीट्यूशन, एक ऐसी पॉलिसी है जिसमें जितनी भी बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज हैं, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन हैं, माइंस हैं, ऑल आर अंडर द कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट और एज अ सोसाइटी एज अ होल जिसपे सबका कंट्रोल होता है. और सोशलिस्ट जो कंट्रीज होती हैं इनका मेन मोटिव क्या होता है? सोशल वेलफेयर. ठीक है. सोशल वेलफेयर का मतलब होता है रिच एज वेल एज पुअर इक्वालिटी लाना. क्लियर. और ये प्रोडक्शन या जितनी भी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं, माइंस हैं, ये सारी गवर्नमेंट कंट्रोल में होती है. ये कॉपरेटिव्स में बिलीव करते हैं. कॉपरेटिव का मतलब होता है जिसमें लोग मिलकर प्रोडक्शन करते हैं एंड प्रॉफिट विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड इक्वली. लेकिन जो कैपिटलिस्ट कंट्रीज हैं या कैपिटलिज्म या जो कैपिटलिस्ट होते हैं, कौन होते हैं कैपिटलिस्ट? कैपिटलिस्ट आर दोज पीपल अकॉर्डिंग टू देम ऑल द मीन्स ऑफ प्रोडक्शन इंडस्ट्रीज एंड फैक्ट्रीज शुड बी अंडर द कंट्रोल ऑफ प्राइवेट पीपल. कैपिटल कैपिटलिस्ट यानी कि ऐसी कंट्रीज जहां पे कैपिटलिज्म होता है वहां पे जो रिच लोग होते हैं उनका होल्ड होता है. सिर्फ उनके पास इंडस्ट्रीज होती हैं, गवर्नमेंट इंटरफेरेंस नहीं होती. और ऐसी कंट्रीज में जहां पे कैपिटलिज्म ज्यादा होगा वहां पे प्रॉफिट मोटिव वो ज्यादा होगा, ना कि सोशल वेलफेयर. ऐसी कंट्रीज में रिच बहुत ज्यादा रिच होंगे और पुअर बहुत पुअर. अब आप कहोगे कि इंडिया क्या है? इंडिया की जो इकोनॉमी है दैट इज मिक्स. मिक्स इकोनॉमी का मतलब होता है सम सेक्टर्स आर अंडर द कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट एंड सम सेक्टर्स आर अंडर द कंट्रोल ऑफ प्राइवेट पीपल. एक एग्जांपल मैं देती हूँ. सोशलिज्म की बात करें तो हमारी कंट्री में अभी भी बहुत सी माइंस जो है वो गवर्नमेंट कंट्रोल में है, क्योंकि माइंस में ना रिस्क ज्यादा होता है, इन्वेस्टमेंट ज्यादा होती है, इसलिए गवर्नमेंट ही उसको इनिशिएट कर सकती है. कैपिटलिस्ट की बात करें तो बैंकिंग सिस्टम, हमारी कंट्री में बैंकिंग सिस्टम दोनों तरह से है, गवर्नमेंट भी है SBI, PNB और प्राइवेट भी है ICICI, HDFC. ठीक है. एयरलाइंस की बात करें, एयरलाइंस तो दोनों ही हैं, एयर इंडिया भी है और दूसरी तरफ प्राइवेट एयरलाइंस भी है. बसेस की बात करें तो PRTC भी है और AC बसेस जो हैं जो अलग सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं वो भी हैं. तो दोनों ही सेक्टर्स हैं हमारी कंट्री में. गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स भी हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी हैं, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस भी हैं, एजुकेशनल प्राइवेट भी हैं, मिक्स इकोनॉमी. लेकिन कई कंट्रीज में क्या होता है, ईच एंड एवरीथिंग इज अंडर द कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट, तो वो सोशलिस्ट कंट्रीज होती हैं. कई कंट्रीज क्या होती हैं जहाँ पे सब कुछ प्राइवेट कंट्रोल में होता है, तो वो कैपिटलिस्ट कंट्रीज होती हैं. तो यूरोप में उस टाइम पीरियड में अलग अलग लोगों के व्यूज थे, हर पर्सन के व्यूज अलग थे और जिसके अकॉर्डिंग हम ये कह रहे हैं कि उस टाइम पीरियड में कुछ ग्रुप्स जो थे वो कंट्री में चेंजेस लाना चाहते थे. और ये चेंजेस क्या थे, हम वो मेन पढ़ेंगे कि चेंजेस क्या है. ठीक है.
ठीक है, और क्यों क्यों ये चेंजेस आए? चेंजेस ब्रॉट बाय इंडस्ट्रियलाइजेशन। कंट्री में चेंज क्यों होता है? अगर हम बात करें 18 से 19 सेंचुरी में बेसिकली सबसे मेजर चेंज पूरे वर्ल्ड में क्या आया? इंडस्ट्रियलाइजेशन। इंडस्ट्रियलाइजेशन अपने साथ बहुत से चेंजेस लेकर आए। इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब होता है सेटिंग ऑफ बिग इंडस्ट्रीज एंड फैक्ट्रीज इन द कंट्रीज ऑन द सिटी, चाहे वो यूरोप की बात करें या रशिया की बात करें। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन का सबसे जो है वो मेन एडवांसमेंट क्या होती है? माइग्रेशन। माइग्रेशन फ्रॉम विलेज टू सिटीज। मैनी पीपल दे माइग्रेटेड फ्रॉम विलेज टू सिटीज टू यू कैन से सर्च न्यू जॉब अपॉर्चुनिटीज। ठीक है, नंबर टू, माइग्रेशन से भी क्या हुआ? वर्किंग क्लास, लेबर क्लास इंक्रीज। विलेज से लोग एग्रीकल्चर छोड़ गए क्योंकि एग्रीकल्चर में इनको लॉस हो रहा था, सो नाउ दे वर माइग्रेटिंग इन टू द सिटी एरिया और वर्किंग क्लास लेबर और वर्कर्स का नंबर बढ़ने लगा। थर्ड, जब ये लोग सिटीज में पहुंचे तो इनका पॉपुलेशन साइज बढ़ गया। ये हर कंट्री की बात है, सिर्फ रशिया की बात ही नहीं, यूरोप में बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में ऐसा या बड़ी बड़ी कंट्रीज में ऐसा हो रहा था, बड़ी बड़ी सिटीज में ऐसा हो रहा 18 से 19 सेंचुरी का जो टाइम पीरियड। देन फोर्थ, पॉपुलेशन का साइज बढ़ने से क्या हुआ? देवर नॉट, अब जो लोग विलेज से सिटीज में आएंगे उनको एक ही बार में काम नहीं मिल जाए। ठीक है, तो बहुत से लोग ऐसे थे देवर अनएम्प्लॉयड, प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, देन प्रॉब्लम ऑफ पॉवर्टी एट लार्ज स्केल, और प्रॉब्लम क्या आई? स्लम्स एरियाज। एंड सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आई? प्राइवेट कंट्रोल। जैसे हमने रशिया में पढ़ा है ना, जार निकोलस के टाइम पीरियड में ऑल द बिग इंडस्ट्रीज वर अंडर द कंट्रोल ऑफ प्राइवेट पीपल। एंड जब प्राइवेट कंट्रोल होता है तो मोटिव सोशल नहीं होता बल्कि क्या होता है? प्रॉफिट मोटिव। इसमें फिर हम बताएंगे दैट मेनी प्रॉब्लम्स रोज, वेजेस वर वेरी लो, वर्किंग कंडीशंस वर नॉट प्रॉपर, वर्किंग आवर्स वर वेरी लॉन्ग, पीपल दे डिमांडेड डेमोक्रेटिक आइडियाज, ब्रेड वेजेस और डेमोक्रेसी वॉज द मेन स्लोगन, क्लियर, एंड ओवर टाइम वॉज नॉट गिवन, लेबर एक्ट वॉज नॉट देयर, anyone can be detained without any notice, किसी को भी जॉब से निकाल दिया जाता था, no medical facilities, unhygienic conditions, तो ये no freedom was given to individual because monarchy rule was there in many countries in Europe, even in Russia also. तो ये सारी हमने condition already वैसे तो पड़ी हुई है, लेकिन मैं इसके लिए आपको बता रही हूँ कि main problem क्या आई? industrialization के कारण, जिसके कारण Europe में और even बहुत सी countries में लोगों की thinking change हुई। Now they wanted that monarchy should be replaced. Instead of that, democratic ideas and socialist ideas should be in the country. इससे हम next हम पढ़ेंगे coming of socialism, कि socialism की शुरुआत जो है वो यूरोप में कैसे हुई। ठीक है, number one, cooperatives. Cooperative क्या होती? कॉपरेशन। कॉपरेटिव वर्ड जो है वो किससे बना है? कॉपरेशन। कॉपरेशन का मतलब क्या है? सपोज गवर्नमेंट आपको हेल्प नहीं कर रही, कुछ लोग हैं जिनके पास मनी है, वो लोग क्या करेंगे? एटलीस्ट लाइक 10 है, 15 है, 20 है, ये लोग क्या करेंगे? जितना भी इनके पास मनी है उसको सेव करेंगे और मिलकर प्रोडक्शन करेंगे। कॉपरेटिव का मतलब क्या होता है? प्रोड्यूस गुड्स टूगेदर, चीजों को इकट्ठे मिलकर बनाओ और After distribution, जब उसको बेच दिया जाएगा, जो प्रॉफिट होगा दैट विल बी शेयर्ड इक्वली। और इस कॉपरेटिव का आइडिया सबसे पहले किसने दिया? रॉबर्ट ओवेन।
उन्होंने एक कॉपरेटिव बनाई थी सबसे पहले. इसका आइडिया सबसे पहले किसने दिया? रॉबर्ट ओवेन, जिनको सोशलिस्ट माना जाता है, जो सोसाइटी के वेलफेयर के बारे में सोचते थे. इनकी जो कॉपरेटिव थी इसका नाम क्या था? न्यू हार्मनी. कॉपरेटिव का नाम क्या था? न्यू हार्मनी, जिसमें बहुत से लोगों ने मिलकर मनी को पूल किया, जोड़ा और प्रोडक्शन की, एंड जो भी उनको प्रॉफिट हुआ दैट वाज शेयर्ड इक्वली बाय देम. ठीक है, इट मींस दे वर डिमांडिंग कॉपरेटिव शुड बी एनकरेज, कॉपरेटिव को एनकरेज किया जाए. ठीक है, इसके बाद एक और पर्सन थे, उनका नाम था लुइस प्लैंक. ही वॉज ऑल्सो सपोर्टिंग कॉपरेटिव. इनका मानना था गवर्नमेंट शुड एनकरेज कॉपरेटिव. ठीक है, तो लुइस ब्लैंक जो थे वो फ्रांस से बिलोंग करते थे, फ्रॉम फ्रांस. इनका मानना था दैट गवर्नमेंट शुड सपोर्ट कॉपरेटिव्स, कि अगर लोग मिलकर मनी लगा रहे हैं तो गवर्नमेंट भी उनको सपोर्ट करे. ठीक है, तो कॉपरेटिव का मतलब क्या होता है? एसोसिएशन ऑफ पीपल हु प्रोड्यूस गुड्स टूगेदर एंड दे डिवाइड द प्रॉफिट इक्वली. वो प्रॉफिट को क्या करते हैं? इक्वली डिवाइड कर लेते हैं. ये तो था कॉपरेटिव का आइडिया, सोशलिज्म का मेन बेस. नेक्स्ट इज, सेकंड हमने पढ़ना है मार्क्सिस्ट आइडिया, मार्क्सिज्म. कुछ भी हम कह सकते हैं, कार्ल मार्क्स आइडिया, कार्ल मार्क्स. कार्ल मार्क्स जो थे उनकी थिंकिंग क्या थी? कॉम्युनिस्ट सोसाइटी. कॉम्युनिस्ट में कॉम्युनिटी एज अ होल, कॉम्युनिटी यानी कि जो मार्क्सिज्म है. कार्ल मार्क्स जो थे, ठीक है, इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था दास कैपिटल. इनके एक फ्रेंड थे कार्ल मार्क्स के, उनका नाम क्या था? फ्रेडरिक एंजल. इनके साथ मिलकर इन्होंने अपनी आइडियोलॉजी, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को कैसे रिप्लेस किया जाए, दास कैपिटल. नाम से पता लगता है कि कार्ल मार्क्स जो थे वो जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को हेट करते थे. ही हेटेड दास कैपिटल, वो हेट करते थे कैपिटलिज्म को. व्हाई? एंड ही सपोर्टेड कम्युनिस्ट सोसाइटी. कार्ल मार्क्स ने बुक लिखी थी, उस बुक में उन्होंने लिखा था सोसाइटी में दो तरह के लोग होते हैं, हैव और हैव नॉट्स. हैव जिनके पास मनी होती है, जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज के ऑनर होते हैं, और हैव नॉट्स कौन होते हैं? पुअर पीपल. और इनका ये मानना था कि हैव जो हैं, रिच तभी रिच हैं क्योंकि पुअर उनको सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि वो वर्क फैक्ट्रीज में काम कर रहे हैं, इंडस्ट्रीज में काम कर रहे हैं. अगर पुअर या लेबर या फैक्ट्री वर्कर्स इनको सपोर्ट नहीं करेंगे तो जो हैव्स हैं वो रिच नहीं होंगे, क्योंकि अल्टीमेटली जो लेबर हैं उनकी मेहनत के कारण ही जो हैव्स हैं, जो रिच पीपल हैं, वो और ज्यादा रिच होते जा रहे. तो अल्टीमेटली उन्होंने जो हैव नॉट्स थे, वर्कर्स थे, जो लेबर्स थे, उनको अपने राइट्स, अपने वेलफेयर जो है वो पहचानने के लिए उन्होंने उनको जिसे हम कहते हैं कि कन्विंस किया. और इनकी बुक को पढ़कर बहुत से लोगों के मन में रेवोल्यूशन की फीलिंग आई. और कहीं ना कहीं हम ये मानते हैं कि रशिया का जो रेवोल्यूशन है उसके पीछे बेस जो है कार्ल मार्क्स की थ्योरी जो है दास कैपिटल. और इन्होंने एक ऐसी सोसाइटी का ड्रीम किया है, कम्युनिस्ट सोसाइटी, जिसमें उन्होंने कहा था, जिसमें उन्होंने प्रिडिक्ट किया था, द डे विल कम व्हेन वर्कर्स विल रिवोल्ट, द डे विल कम व्हेन लेबर्स विल रिवोल्ट अगेंस्ट द हैव्स. और ऐसा ही हुआ रशिया में जो रेवोल्यूशन आया था. ठीक है, और इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि कार्ल मार्क्स जो थे उनका भी मेन मोटिव है सोशलिज्म को लाने में, उनका भी एक बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन है. सोशलिस्ट, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सोशलिस्ट माने गए हैं. और जिसमें एक ऐसी सोसाइटी की को इमेजिन करते हैं जिसमें ऑल द प्रॉपर्टी शुड बी अंडर द कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट एंड द गैप बिटवीन रिच एंड पुअर शुड बी रिड्यूस. ये एक ऐसी सोसाइटी की ड्रीम करते हैं जिसमें गैप नहीं होगा एंड ऑल द पीपल विल गेट इक्वल शेयर, जिनको इक्वल शेयर जो है वो मिलेगा. ठीक है, तो दैट इज ऑल्सो अ बिग कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ सोशलिज्म, इनका जो मेन है कॉन्ट्रीब्यूशन. उसके बाद यूरोप में इन्हीं थ्योरीज यानी कि कोऑपरेटिव्स या कॉम्युनिस्ट के बेसिस के ऊपर
सोशलिज्म के बेसिस के ऊपर अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज बनी। तो थर्ड आपने बताना है पॉलिटिकल पार्टीज इन यूरोप, सिर्फ रशिया में नहीं। रशिया में तो मैंने बताया था आपको कि दो पार्टीज थी, बोल्शेविक थी, मेंशेविक थी, ठीक है। अब हमने बताना है इसमें कि यूरोप में भी और भी पॉलिटिकल पार्टीज सोशलिज्म के बेसिस पे। इंटरनेशनल आपने बताना मेन, सेकंड इंटरनेशनल, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, सेकंड इंटरनेशनल। सेकेंड इंटरनेशनल एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन थी जो सपोर्ट कर रही थी सोशलिज्म को ऑल ओवर द वर्ल्ड, सिर्फ यूरोप में नहीं। इंटरनेशनल का मतलब होता है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर। इवन वर्कर्स, जर्मनी के वर्कर्स, इंग्लैंड के वर्कर्स जो थे, फ्रांस के वर्कर्स जो थे, दे वर डिमांडिंग हायर वेजेस, बेटर लिविंग कंडीशंस। ये 19th सेंचुरी की का टाइम पीरियड बता रही हूँ मैं आप। वर्किंग कंडीशन शुड बी इम्प्रूव, सिर्फ रशिया में ही नहीं बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड। सेकेंड इंटरनेशनल के मेंबर्स जो थे वो अलग अलग कंट्रीज में जाकर लोगों को इस चीज के लिए कन्विंस करते थे कि आप अपने राइट्स को पहचानो। देन दिस ऑर्गेनाइजेशन आल्सो सेट अप फंड्स टू हेल्प द पुअर पीपल, टू हेल्प द वर्कर्स, ठीक है, उनके लिए जो है वो हेल्प प्रोवाइड करते थे ताकि उनकी वर्किंग कंडीशंस को इम्प्रूव किया जाए। नंबर वन, सेकेंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कह सकते हो या पार्टी भी कह सकते हो। सेकेंड इज सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी इन जर्मनी। सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी इन जर्मनी, जर्मनी में भी एक जो है वो पार्टी बनी जिसका मेन मोटिव क्या था, सोशलिज्म और डेमोक्रेटिक सिस्टम को लाना ताकि जर्मनी में मोनार्की सिस्टम को चेंज किया जा सके। देन लेबर पार्टी ऑफ ब्रिटेन, ब्रिटेन में भी एक लेबर पार्टी बनी। जब हमारी कंट्री को इंडिपेंडेंस मिली थी उस टाइम पर में लेबर पार्टी की गवर्नमेंट बहुत सपोर्ट किया था लोगों ने। देन सोशलिस्ट पार्टी इन फ्रांस, दिस वॉज द मेन यू कैन से कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज दैट दे सपोर्टेड सोशलिस्ट आइडियाज एंड इन्होंने अपनी अपनी कंट्री में सोशलिज्म लाने को जो है वो लोगों को कंपेल किया और कन्विंस भी किया। क्लियर? सो दैट वॉज ऑल अबाउट सोशलिज्म इन यूरोप, की सोशलिज्म इन यूरोप का बताना है कि मेन कौन सी पार्टीज थी, कौन से मेन थिंकर्स सोशलिस्ट माने गए हैं और व्यूज क्या थे उनके लोगों के। क्लियर? सो इसके बाद अब हम करेंगे बैक एसाइज से क्वेश्चन आंसर्स। Yes. सबसे पहले बच्चे, what were the main causes? I have already discussed with you. Social, economic and political conditions of Russia. Anyone? Yes. Any one of you? Charvi? Yes. Keep a mic on, Charvi. Charvi, yes. Keep a mic on. Bhavansh? Bhavansh, Hanji. Yes, bache. Okay, Divya. What were the social, economic and political conditions in Russia? We have discussed this question. Yes, ma'am. Okay, thank you. Next is, in what ways was the working population in Russia different from other countries in Europe before 1917? इसमें बच्चे आपने बताना है रशिया के लेबर्स की कंडीशन और एनी कंट्री, आप कोई भी कंट्री का एग्जाम्पल ले सकते हो, फ्रांस। तो जब आप इसमें डिफरेंस बताओगे, आप बताओगे फ्रांस और उसके एस्टेट सिस्टम के बारे में, फर्स्ट एस्टेट, सेकंड एस्टेट एंड थर्ड एस्टेट। अब थर्ड एस्टेट के लेबर, थर्ड एस्टेट के वर्कर्स के नेम बताओगे,
और दूसरी तरफ आप रशिया की पॉपुलेशन बताओगे कि रशिया में पॉपुलेशन जो था वो क्या था। इसमें आपको सारा इकोनॉमिक जो इसकी कंडीशन है वो आप लिखोगे, वर्कर्स स्किल के बेसिस के ऊपर उनको सैलरी दी जाती थी, यूनिफॉर्म भी अलग होती थी, जिसको मैकेनिकल नॉलेज ज्यादा थी, टेक्निकल नॉलेज ज्यादा थी उनकी सोसाइटी में जिसे हम कहते हैं रिस्पेक्ट थी, लेबर्स जो थे उनकी कंडीशन वर्स थी, वर्किंग आवर्स लॉन्ग थे। तो ये आपने बताना है वर्किंग पॉपुलेशन, ठीक है, इट इज क्लियर? यस, रेज योर हैंड। तितिक्षा, व्हाट वाज द वर्किंग पॉपुलेशन, इट इज क्लियर टू यू? यू कैन राइट। मैम मेरी अभी नेटवर्क कनेक्शन चला गया था, फिर से रिपीट कर दो। यस, इन व्हाट वेज वाज द वर्किंग, प्लीज गेट अ साइड। हां जी, रशिया व्हाट डिफरेंट फ्रॉम अदर कंट्रीज, आपने बताना है वर्किंग पॉपुलेशन फॉर रशिया के एग्जांपल दे। फ्रांस का एग्जांपल दोगे आप थर्ड स्टेट, और रशिया का एग्जांपल दोगे आप कंडीशन ऑफ रशियन वर्कर्स, इंडस्ट्रीज की जो कंडीशन वो आपने इसमें मेन बतानी। ओके, क्लियर? यस, नेक्स्ट इज करणवीर। हां जी, व्हाई ज़ारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स इन 1917, आपने हेडिंग्स में पहले लिखोगे उसके बाद उनको एक्सप्लेन करोगे। 1917 से पहले की सारी इवेंट्स बतानी है आपने, हेडिंग्स बताओ और उनको 2-3 लाइंस में एक्सप्लेन करो। एनी अदर? यस, एनी अदर स्टूडेंट? प्राची, हां जी बेटा। यस प्राची, व्हाई डिड ज़ारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स, यानी कि ज़ार का रूल खत्म क्यों हुआ 1917, रीजन क्या था? तो ज़ार की अनपॉपुलैरिटी, उसके फेलियर बताने हैं। तो ज़ार का ऑटोक्रेटिक रूल, हां जी प्राची कीप माइक ऑन, हेडिंग्स बताओ बच्चे। यस ख्याति, हां जी, 1917 से पहले जितनी भी इवेंट्स है ना उनको आप हेडिंग्स की फॉर्म में लिख के उनको एक्सप्लेन करना। तो स्टार्ट करो कॉजेस से, सोशल एंड इकोनॉमिक कॉजेस। ख्याति कीप ए माइक ऑन, आई विल हेल्प यू, डोंट वरी। यस यस बेटा, कीप ए माइक ऑन। ओके, एनी अदर स्टूडेंट, रेज योर हैंड। हाँ जी धैर्य, कीप ए माइक ऑन बेटा। क्वेश्चन इज क्लियर टू यू? धैर्य, कीप ए माइक ऑन। ओके धैर्य, आपका माइक ऑन नहीं हुआ ना। हाँ जी धैर्य, नाउ इट इज ओके। यस यस मैम। हाँ जी धैर्य, बच्चे आपने बताना है ज़ार का जो रूल है वो अनपॉपुलर क्यों हुआ। तो ज़ार का हमने 1917 से पहले का सारा हमने रशिया की कंडीशन बतानी है इन द हेडिंग्स फॉर्म। तो फर्स्ट आप क्या बताओगे बच्चे, कॉजेस बताओगे, सोशल कॉज बता दो, है ना। सेकंड बताओ इकोनॉमिक कॉज, थर्ड बता दो पॉलिटिकल कॉज, फोर्थ बता दो ब्लडी संडे इंसिडेंट, फिफ्थ बता दो इम्पैक्ट ऑफ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड ज़ार वॉज नॉट एबल टू गिव प्रॉपर protection to the countrymen and that led to February Revolution. It is clear? Dharya? Okay ma'am. Yes ma'am. Ma'am, I have one doubt. Bloody Sunday was held in 1905. आपको जब year बता देते हैं ना, Tsarist autocracy collapse in 1917. तो 1917 का सबसे पहले के जो time period है उसको बताकर फिर आपने answer को explain कर। Indirectly हमने इसमें ये बताना है कि Tsar का rule खत्म क्यों हुआ, Tsar के फेलियर के रीजन क्या थे, कॉजेस बता दो, फिर उसके बाद 1905 का इंसिडेंट बताओ, फिर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर बताओ, फिर ये भी बताओ कि ही डिसॉल्व द ड्यूमा, ठीक है। तो अल्टीमेटली फिर हमने बताना है कि 1917 में मेंशेविक करंसकी दे चेंज द रूल ऑफ द कंट्री। ओके मैम। यस तितिक्षा, हां जी मैम, प्लीज गेट अ साइड, आई वांट टू नोट डाउन। नेक्स्ट, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन इज डिफरेंस इन फेब्रुअरी एंड अक्टूबर रेवोल्यूशन। ये बहुत इजी है, एक तरफ आपने फेब्रुअरी रेवोल्यूशन की इवेंट्स लिखनी है, एक तरफ अक्टूबर रेवोल्यूशन की इवेंट्स लिखनी है। तो ये भी हमने पूरा डिटेल से किया हुआ है, कैन यू राइट? ये सारा मैंने आपको करवाया हुआ है। हाँ जी जिया,
keep a mic on. You can write. Yes, ma'am. Very good, beta. एक तरफ आप लिखो February. February क्या है? Time period बताओ. 22nd Feb को शुरू हुआ. October का जो था वो कौन सी date को था? 24 October. February का revolution किसने lead किया? Menshevik with Kerensky. Bolshevik का किसने lead किया? उसमें आपने बताना लीडर का नेम व्लादिमीर लेनिन एंड बोल्शेविक. मेंशेविक पार्टी फरवरी रेवोल्यूशन में आपने बताना इसका जो है रिजल्ट क्या निकला. प्रोविजनल गवर्नमेंट वाज फॉर्मड. लेनिन की पार्टी जो बोल्शेविक का रिजल्ट क्या निकला, दैट इलेक्शंस वर कंडक्टेड एंड लेनिन ही बिकेम द रूलर. ये हमने डिफरेंस बताना. ठीक है, नेक्स्ट. व्हाट वर द मेन चेंजेस ब्रॉट अबाउट बाय बोल्शेविक्स इमीडिएटली आफ्टर द अक्टूबर रेवोल्यूशन. पहले क्वेश्चन को समझो कि अक्टूबर रेवोल्यूशन के बाद क्या चेंज आए. तो इनडायरेक्टली हम कौन से चेंजेस की बात कर रहे हैं इसमें. अगर मैं आपको ये कह रही हूँ कि बेटा अक्टूबर के बाद कंट्री में क्या क्या चेंजेस आए, तो अक्टूबर के बाद कौन रूलर था और उसकी पॉलिसीज बतानी. किसकी पॉलिसीज हम बताएंगे इसमें, रेज योर हैंड. किसकी पॉलिसीज बताएंगे हम इसमें कि उसने क्या क्या इम्प्लीमेंट किया. वेरी गुड रियांशिका. हाँ जी, चेंजेस ब्रॉट बाय पॉलिसीज ऑफ लेनिन. वेरी गुड, पॉलिसीज ऑफ लेनिन. स्ट्रेट क्वेश्चन आई है आपका. इसमें आपने लेनिन की सारी पॉलिसीज बतानी. अप्रैल थीसिस उसने इम्प्लीमेंट किया, उसने क्या पॉजिटिव इम्प्लीमेंट किया, क्या नेगेटिव किया. सीक्रेट पुलिस, सेंसरशिप, रशिया वॉज कंसिडर्ड वन पार्टी, ही रीनेम द पार्टी इन टू फ्रॉम बोल्शेविक टू कम्युनिस्ट पार्टी, वो सारा इसमें बताना. क्लियर. नेक्स्ट है शॉर्ट नोट्स. शॉर्ट नोट्स ऑन सम टॉपिक्स. दिस टॉपिक शुड बी क्लियर टू यू बेटा. कुलैक्स, वन वर्ड में अगर मैं ये पूछूं कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कुलैक्स, और ये पॉलिसी किसकी थी, स्टालिन की पॉलिसी थी कुलैक्स को रेड करना, कुलैक्स को खत्म करना. तो कौन थे कुलैक्स, क्यों स्टालिन उनको अपना एनिमी मानता था, कौन थे कुलैक्स, रेज योर हैंड. कुलैक्स कौन थे बच्चे, वन वर्ड आंसर है इसका. कुलैक्स कौन थे, हु वर कुलैक्स, क्यों स्टालिन उनको अपना एनिमी मानता था और क्यों रेड उनके स्टोर हाउसेस में रेड की जाती थी. Why? Who were kulaks? KULAKS. Kulaks कौन थे? According to Stalin policy. Yes, Riyanshika. हाँ जी, कौन थे kulaks? Man rich peasants who very good. Well to do peasants of Russia who stored unlimited grain, and that's why Stalin he attacked on the storehouses. So that he can collect the store grain and distribute it among poor people. Very good, Riyanshika. Next is Duma. What is the meaning of Duma? यहाँ पे Duma का मतलब क्या है? What is the one word meaning? Duma क्या थी? जैसे हम इंडिया की बात करें तो लोकसभा एंड राज्यसभा, तो what is Duma? Duma क्या थी रशिया में? Tsar Nicholas ने 1905 के बाद ड्यूमा बनाने की परमिशन दी थी. तो ड्यूमा क्या था, व्हाट वाज ड्यूमा, वन वर्ड फॉर दैट. ड्यूमा वाज द नेम ऑफ दिव्या. हाँ जी, वेरी गुड मैम. ड्यूमा वाज द पार्लियामेंट ऑफ रशिया. पार्लियामेंट, ड्यूमा वाज द नेम ऑफ द पार्लियामेंट. पार्लियामेंट का नेम तो जैसे हमारी कंट्री की पार्लियामेंट लोकसभा राज्यसभा, ऐसे ही ड्यूमा वाज द नेम ऑफ द पार्लियामेंट. नेक्स्ट इज विमेन वर्कर्स बिटवीन 1900. कितने परसेंट थे विमेन वर्कर्स, 31%. बहुत इजी है ये तो, है ना, 31% विमेन थी. लेकिन कंडीशन बतानी है, दे वर पेड लेस. ठीक है, देन लिबरल्स, वन वर्ड, वन लाइन में आपने इसकी जो है वो इंट्रोडक्शन देनी है. हु वर लिबरल्स, लिबरल्स वर द पीपल हु बिलीव दैट. आपने बताना है इन डेमोक्रेटिक आइडियाज, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड इलेक्टेड representatives, but they didn't believe in universal adult franchise. Clear? Next है Stalin collectivization program, Stalin की policies. इसमें हमने directly Stalin की policies बतानी है सारी. You can do? Yes, Harmeet Kaur. Okay, very good. Yes, Havish. Back exercise answers are clear. Havish, you can write. Yes, keep a mic on, Havish. Arush. Anji Arush, keep a mic on.
Yes.